धीरे धीरे अपना सामान निकाल रहे हैं। नोबिता का बैग पैक या किसका बैग पैक बोले हम इसको? ये टॉम एंड साइड। अच्छा, जगह तो हमने डिसाइड कर ली है और अब हम उसके लिए जाएंगे लकड़ियों के लिए। तो ये है मेरा, ये घर से ला रखा था ये, तो मैं इसको खोद रहा हूँ। ये बांकरा, और ये नीचे ये है बांका कनरा, कणरू बोलते इसको। और ये इसकी जड़ काफ़ी ठंडी होती है शरीर के लिए। हाँ हाँ, औषधि भी है। वही वो तो पेट के लिए बढ़िया होता है ये। हृदय रोग से दूर रहता है। हृदय रोग से और जो लीवर प्रॉब्लम है वो सारी दूर हो जाते हैं, क्योंकि इसको खा के ये निकाला है मैंने, तो इसको मैं धोकर खाऊंगा। ये एक टॉप है छोटा सा इस पूरे एरिया का, और काफ़ी अच्छा टॉप है। और आप व्यू तो देख ही सकते हैं दोस्तों, कितना अच्छा व्यू है यहाँ पे। और जहाँ पे हमारा कैंप लग रहा है काफ़ी अच्छा है। और ये देखिए, मिला है मुझे, इसको हम वज्रदंती कहते हैं। ये देखिए, और इसके जो पत्ते हैं इनको खा करके पानी की जो शरीर में जो पानी की कमी होती है उसको दूर करता है, और हमें पानी की प्यास नहीं लगती है इसको खा के। और ये काफ़ी मात्रा में यहाँ पे है, और ये आयुर्वेदिक औषधि के काम भी आता है। और पहाड़ों में तो इनकी भरमार रहती है, और यहाँ तो क्या ही बोले, यहाँ हर जगह आपको देखने को मिलेगा ये चीज़ें। और इसको मैं भी खा रहा हूँ क्योंकि मुझे पानी की काफ़ी प्यास लगी हुई है, इसलिए मैं भी इसको खाऊंगा। हम थोड़ा लकड़ियों के लिए जा रहे हैं, तंबू बनाने के लिए कुछ लट्ठे वगैरह चाहिए। दौरी चाहिए, और उधर साइड से वो साइड को हमें लट्ठे वगैरह मिल जाएं। तो यहाँ पे एक छानी बोलते हैं इसको वैसे, बट हमारे जो घरेलू भाषा है उसमें इसको मरड़ा बोलते हैं। और क्या होता है कि जो स्थानीय लोग होते हैं वो क्या करते हैं कि गर्मियों में यहाँ अपने गाय गोई और जो अपने बछड़े वगैरह लेके यहाँ आते हैं, और वो यहीं रहते हैं 2-4 महीने, क्योंकि नीचे वाले क्षेत्र है वहाँ पे घास की उतनी उपलब्धता है नहीं, जिससे कि उनको यहाँ पे अपने भेड़ बकरियाँ सब यहीं लानी होती है। और देखो, और यहाँ पे थोड़ा हमारे काम की चीज़ें भी हैं, बट हम नुकसान नहीं पहुँचा रहे हैं, बस अपने काम की चीज़ें ही निकाल रहे हैं दोस्तों। हाँ, तो हमारे पास तो वैसे सारे साधन हैं, बट हम नहीं निकालेंगे क्योंकि लोगों को लगेगा हमने चोरी वगैरह की, पर हम ऐसा करेंगे नहीं। और मैं आपको दिखाता हूँ छानी में लोग कैसे रहते हैं, ज़रा मैं आपको अंदर जाके दिखाता हूँ दोस्तों। अंधेरा काफ़ी है। और ये देखिए, यहाँ पे बेड देखिए, आप देख सकते हैं बेड किस तरीके के बने हुए हैं। ये लकड़ी के बने हुए हैं ये बेड। और ये देखिए, और ये खच्चर के कुछ सुंडे वगैरह हैं। और इसकी छत देखिए दोस्तों, ये पूरी इस तरीके की छत है यहाँ। हम चाहते तो हम यहीं रह सकते थे दोस्तों, बट कैंपिंग का मज़ा तो बाहर ही है कैंप बनाने में। और ये यहाँ पे आग जलाने का चूल्हा, तो ये मरड़े होते हैं इस तरीके के पहाड़ों में। और तो आपको छानी तो आपको दिखाई दी है, हवा काफ़ी तेज़, और इस तेज़ हवा में कैंप बनाने के लिए काफ़ी। और दोस्तों लट्ठे वगैरह तो हम ले आए, अब शुरुआत करते हैं कैंप बनाने की। और ऊपर आसमान में देखिए दोस्तों, काफ़ी सुंदर सुंदर बादल मंडरा रहे हैं। क्या है?
के नीचे कैंप बनाने पे लगे हुए हैं और हम लोग पानी के लिए जा रहे हैं, क्योंकि सभी लोग एक ही काम पे लगेंगे तो काम कभी पूरा नहीं होगा और थोड़ा बहुत सभी को काम बांटना ज़रूरी है। इसलिए कैंपिंग में हमेशा ये चीज़ अपनानी पड़ती है, थोड़ा बहुत काम किसी और को बांट दे, थोड़ा बहुत किसी और को बांट दे और काम हमेशा ग्रुप में करें, जिससे कि काम भी जल्दी हो जाए और किसी चीज़ का नुकसान भी ना होए। और जंगलों में तो कैंपिंग करने में थोड़ा डर भी बना रहता है जंगली जानवरों का। खैर अभी तो कोई डर नहीं है, बट देखते हैं। थोड़ा पीले पीले फूल नज़र आए हैं, ये अभी उग ही रहे हैं और छोटे छोटे पीले फूल, और कुछ समय बाद यहाँ पे पूरा आपको फूलों से भरा दिखाई देगा ये मैदान। और ये पूरा मैदान जो है कुछ दिनों बाद पीले फूल सफ़ेद फूलों से भरा दिखाई देगा। हम पहुँच चुके हैं पानी के स्रोत के पास और ये पानी का कुआं है छोटा सा, कार्तिक स्वामी का देवी देता हूं। और ये पानी थोड़ा सा साफ़ नहीं है, बट साफ़ ही समझ लो क्योंकि ये ज़मीन से आ रहा हुआ पानी है। और पहले तो हम पानी पियेंगे, बहुत प्यास लग रही है। अच्छा ये बोल बगा। और हमने इतने सारे डब्बे ला रखे हैं अपने साथ। तो दोस्तों मैंने आपको बताया था कि सामने पे और यहाँ पे पुदीना बहुत अधिक मात्रा में है और उस पुदीने को भी हम ले जाएंगे। ये देखो दोस्तों, ये सारा पुदीना है यहाँ पे, और अजय निकालेगा पुदीना। इन दोनों ने काफ़ी अच्छा ढांचा बना दिया है, मस्त है, बहुत अच्छा है। हाँ, और ये बहुत अच्छा बना दिया है सतीश और हमारे चाचा जी ने, और काफ़ी अच्छा भी लग रहा है। और अब इसके ऊपर हम तिरपाल बिछाएंगे तब और भी बेहतर लगेगा, बहुत ही अच्छा लगेगा। तो दोस्तों आप वीडियो में कंटिन्यू रहिए, बने रहिए, और जो मेरे चैनल पर नए हैं दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। थकान भी काफ़ी लग गई है तो मैंने सोचा थोड़ा चाय बनाई जाए, और मैंने ये 2 पत्थर लगा दिए यहाँ पे, और आग जलाते हैं और थोड़ा थोड़ा चाय और नाश्ता करते थे, भूख भी लग रही है। आग मैंने जला ली है, इसके बाहर से इसने मिट्टी का कवर चढ़ा दिया है जिससे कि पतीला ख़राब ना होए और पतीला काफ़ी दिन तक चले। सही बोला ना सुरेश? हाँ तनिक कर सपोर्ट तो लोग होने चाहिए ना। चाय तैयार हो चुकी है, और हमने तो गिलास ला रखे थे पर सुदर्शन और चाचा जी ने गिलास नहीं ला रखा था, और इन्होंने ऐसा जुगाड़ भिड़ा है बोतल को काट के। ये बहुत जुगाड़ आदमी है। बिस्कुट रहता समझा। दिखाओ चाचा जी अपना गिलास। ये दिखा दो जरा सा, मैं जरा चाय हर लिम का ये दिखा दो। चाय का आनंद और काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो हम लेते हैं चाय का आनंद। थोड़ा कड़वी हो गई है, मैंने चाय पत्ती ज़्यादा डाल दी। दोस्तों हवा काफ़ी तेज चलती है, और हमने वो ऊपर वो त्रिपाल ऐसे ही डाल रखा है, वो हवा के साथ काफ़ी उड़ रहा है ऊपर ऊपर। कैंप काफ़ी सुंदर लग रहा है, आप देख रहे हो, काफ़ी अच्छा लग रहा है, और ऐसी जगह होना भी ऐसी चाहिए। अब अंदर दिखाता हूँ दोस्तों आपको अंदर कैसा है। और ये देखिए काफ़ी लंबा चौड़ा बना दिया है हमने इसको, और बहुत सुंदर। लोगों ने काफ़ी अच्छा काम किया है दोस्तों। हम तो थोड़ा वहाँ गए थे चाय चुई बनाने, बट इन दोनों ने काफ़ी अच्छा काम किया। और ये देखो ऊपर का पूरा बेस भी बढ़िया, और यहाँ नीचे भी हम कुछ बिछाएंगे। और ये हमारा कैंप, और हमने कुछ घर के ही छोटे मोटे साधनों से ही अपना काम चलाया आज। और ये देख सकते हैं आप, मुझे हंसी भी आ रही है बट अच्छा है ये। और सनसेट आप देख सकते हैं दोस्तों। काफ़ी अच्छा मौसम है यहाँ का, काफ़ी अच्छी धूप है अभी भी। और नीचे का क्षेत्र देखेंगे आप तो वहाँ
गांव की धूप तो चली ही गई है और हम काफ़ी हाइट पे हैं। और ये हमारा कैंप, और क्या ही बोले, मज़ेदार जगह है ये दोस्तों। मैं आपको यही कहूँगा, जो मेरी वीडियो देख रहे हैं तो आप लोग आइए, कैंपिंग कीजिए ऐसी जगह, काफ़ी मज़ा आता है ऐसी कैंपिंग करने में, और अब खासकर अपने दोस्तों के साथ। और ये हमारा सामान, बैग वगैरह अभी साइड में रखे हुए, क्योंकि अभी अंदर काम चल रहा है। उसके बाद हम अंदर सामान रख देंगे थोड़ी देर में। सेट है वो आप अब देख सकते हैं। देखो, जो स्विट्ज़रलैंड में होता ना, जो विंटर लाइन वाला सीन, वही सीन अभी यहाँ पे भी हुआ है। तो आपको मैं दिखाता हूँ। एक हमारे यहाँ मसूरी में होता है, एक हमारे सिर्फ कार्तिक स्वामी में ही होता है ऐसी चीज़ें। तो जिस चीज़ के लिए हमने यहाँ पे कैंपिंग की है वो यही चीज़ है, वरना हम पीछे भी कर सकते थे कैंपिंग, पर इस चीज़ को देखने के लिए हमने यहाँ पे कैंपिंग की। और आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा, और ये सबसे बेहतर चीज़ है यहाँ की। और हवा देखो आप, हवा की आवाज़ आपको सुनाई दे रही होगी दोस्तों। बहुत तेज़ हवा चल रही है अभी 60 की स्पीड से। और हमने अपने कैंप को लगभग तैयार कर ही दिया है, और सतीश ने किचन भी तैयार कर दिया है साथ ही साथ। और किचन भी हमारा काफ़ी ज़बरदस्त बन चुका है। और अंदर का आपको भी दिखाएंगे, अंदर हमने बिस्तर वगैरह लगा दिए हैं। और ये हमारा किचन, यहाँ पे हम चूल्हा वगैरह जलाएंगे। और अंदर दिखाते हैं दोस्तों। और ये चाचा जी अंदर पड़ चुके हैं, सो चुके हैं। और हमारे ये कंबल कुंबल, और अंदर अभी हम लाइट वगैरह लगाएंगे तब आपको पूरा। और ये है ज़बरदस्त यहाँ का सीन, ये सबसे लाजवाब दृश्य है। और इसी को देखने के लिए हमने कैंप इधर इस साइड को खोला। ये हमारा कैंप। अब थोड़ा लकड़ियाँ लाते हैं। कैंप का काम लगभग कंप्लीट हो चुका है। और आग भी हमने जला दी है, टॉर्च और हल्की बारिश बुलंदी शुरू हो गई है दोस्तों। और मैं दिखाई नहीं दे रहा होगा अभी, मेरी आवाज़ सुनाई दे रही होगी, अब दिखाई दे रहा होगा थोड़ा थोड़ा। दोस्तों हवा काफ़ी चल रही है। और मैं थोड़ा देख रहा हूँ इधर उधर, और स्टार टॉर्च का फोकस देख सकते हैं आप, काफ़ी ज़बरदस्त फोकस है। खाना हमारा तैयार हो चुका है कैंप के अंदर, और काफ़ी अच्छा बना रखा है हमने खाना। ये आलू बड़ी की सब्जी बना रखी है, भात बना रखा है, और शिमला मिर्च भी है, और सभी लोग हम कैंप के अंदर मोबाइल जला रखे हैं। लाइटिंग भी हमारे पूरी व्यवस्था है लाइट वगैरह की। और